हमें को कल रात्रि को हमें गोटे खबर सूचना मिलला एंड अर्ली मॉर्निंग आवर्स भी हमें गोटे पार्टी को ट्रेस करिछु खबर एटी थिला दैट से माने दीटा गाड़ी रे 4 व्हीलर रे भुवनेश्वर रु एस कॉफ सिरप कोडेन कॉफ सिरप ने कि आसे कि भुवनेश्वर ने कि आसी बोलांगीर रे रखी कि एटी बिक्री करिवे एटा अछि हमारा खबर थिला एंड हमें गोटे स्पेशल टीम बनाई कि से रास्ता रे तांको ट्रैक करी कि रास्ता रे हमें धरु जो सोनपुर जीवा रास्ता रे एक्जेक्टली जो सुतपड़ा एरिया रे हमें तांको धरु से दी गाड़ी गोटे गाड़ी थिला XL6 गोटे गाड़ी स्विफ्ट डिजायर से दीटा गाड़ी रे भी पैकेट्स ऑफ कॉफ सिरप थिला हमें ये केस रे टोटल 4 जन को अरेस्ट करलो स्पॉट रे एंड टोटल 1350 बॉटल्स मिलिछि there are around 900 bottle S cough syrup and 400 bottles Winserex dita re भी सेम कंटेंट कोडेन रे सेम कंटेंट अछि गोटे बॉटल रे 200 मिलीग्राम कोडेन अछि तापे हमें 21B NDPS एक्ट अनुसार गोटे NDPS केस करके एबे 4 जन को मैं फॉरवर्ड सर मार्केट वैल्यू केते हो सर सी सेमाने एक्चुअली डबल द प्रॉफिट रे बिक्री करछि गोटे गोटे बॉटल को 180 रुपीस एमदी परचेस करूछंती अराउंड 350 360 रे बिक्री करछि तांकर नाम 4 जन अछि मंटू करके गोटे जन सुमन स्वाई अविनाश दास एंड शुभम गारो इतरे मंटू जो अछि से मोडस ऑपरेंडी क्रिमिनल अछि से गोटे वेटरन एक कॉफ सिरप रे डीलिंग करूछि तार नारे ऑलरेडी 14 केसेस अछि ओनली NDPS केस को जगह सर हमारा बोलांगीर डिस्ट्रिक्ट रे मंटू को जगह सर आगरो गिरो भेजला केबे आगरो भी से जेल रहतेला से 2019 रु हैबिचुअल ऑफेंडर अछि सर ये मास्टरमाइंड की कॉफ सिरप ये राइकेंडर मास्टरमाइंड सर कॉफ सिरप कोड आसुला कोड जाउ से इन्वेस्टिगेशन एबे चालिछि से भुवनेश्वर तार सप्लाई चेन वेंडर किए तार फाइनेंसिंग केमति होछि किछि बैंक ट्रांजैक्शन अछि कि तार फाइनेंशियल एसेट्स हम तार प्रॉपर्टी सीज करिवा अंडर साफेमा एंड चैप्टर 5 NDPS एक्ट ए सब फर्दर इन्वेस्टिगेशन चलछि स्पेशल ड्राइव करबे की नहीं हमें करछु स्पेशल ड्राइव इवन 10-15 दिन आगरो भी गोटे 2000 बॉटल्स कॉफ सिरप तारा पड़िला में स्पेशल टीम बनाई कि 24/7 ये काम रे हमें अछु डेफिनेटली हमें चेष्टा करिबे जेमती कॉफ सिरप और एमती नार्कोटिक सब्सटेंस यूज टोटली बंद है सर जी हमको जाना पड़ेला जो मिडिलमैन जो स्टॉकर जो होलसेल एमती स्टॉक करूची हमें तांको दर ले तो हमें हमको खबर मिली वो सिक्योरिटी मैन्युफैक्चरिंग होची कि केमती फार्मास्यूटिकल कंपनी रो फिल पर करिबो डेफिनेटली कंपनी वाला हाई लेवल रे टिके लिंक रो नहीं नहीं सेमती किछि नहीं मझिरे भुवनेश्वर गुटे चर्चा भी होतला गोटे हाई लेवल लिंक होची गोटे तार प्रॉपर्टीज फाइनेंशियल एसेट्स घर की किछि भी मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी सब तो हमें फ्रीज करी पर से काम पे हम